السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد جیسا کہ ہوم ورک میں دیے تھے تابہ یا توبو کا گردان کرنا وہی یہاں پر ہم لوگ پورا اس کو سولو کریں گے کس کا پورا گردان مکمل انشاءاللہ جلدی سے کریں گے جب تک جس کو آپ سولو کیجیے تب تک ہم انشاءاللہ پہنچ رہے ہیں سب سے پہلے آپ دیکھ رہے ہیں ضمیر میں یا خالی نظر آ رہا آپ کو ضمیر کا حصہ ہم لوگ پہلے بھرتے ہیں جو کہ آپ کو سب کو پتا ہے کہ یہاں پر کیا بھرائے گا ضمیر میں ہم لوگ ڈال دیے ہوا ہما ہم ہی ہما ہن انتا انتما انتم انتی انتما انتن نانا نہنو اب اس کے بعد جیسا ہم کر رہے ہیں تابا فعل فعل ہے تابا اس کا بنیادی حروف پتہ آپ کو کیا ہے تا اس کے بعد یہ الف جو دیکھ رہا ہے یہ الف کیا ہے پتہ آپ کو واو ہے تو واو اس کے بعد با یہ ہو گیا بنیادی تین حروف اور باب ہو گیا کون سا باب باب نصرہ تابا یتوب اوریجنل توابا یت ابوبو اس کا باب نصرہ ہو گیا اور یہ صحیح فعل میں ہی ہے یعنی کہ مجرد فعل ہی ہے مزید فی فعل نہیں ہے تو تابا ہم لوگ دیکھ لیے اس کے بعد آپ کم سے کم پہلا پانچ گردان تو آسانی سے کر دیں گے تابا تابا تابو تاب تابتا تو وہی ہم لوگ پہلے کر لیتے ہیں ہو گیا ٹھیک ہے یہاں تک آسان ہے کرنا اچھا تابا کا معنی کیا ہوتا ہے لوٹنا تابا کا معنی ہے لوٹنا تو کس معنی میں استعمال ہوتا ہے اردو میں ہم لوگ توبہ ہی کہتے ہیں لوٹنا معنی اللہ کی طرف لوٹنا یعنی کہ اللہ سے رجوع کرنا تو یہ معنی ہے لوٹنا تو تابہ لیکن اللہ جب کسی کی توبہ قبول کرتا ہے تو اس کے لیے بھی یہی فعل استعمال ہوتا ہے تابہ ٹھیک ہے تو تابہ دونوں کے لیے اللہ کا بندوں کا توبہ قبول کرنے کے لیے لفظ ہے تابہ کہ اللہ نے اس کا توبہ قبول کیا تو تاب اللہ لیکن اگر بندہ اگر کوئی شخص حامد اگر وہ توبہ کر اللہ سے تو کیا ہوگا تابہ حامدن ٹھیک ہے لیکن حرف جر الگ ہوگا اگر بندہ حامد اگر توبہ کر اللہ سے تو کیا ہوگا تابہ حامدن اللہ الہ استعمال ہوگا الہ اور اللہ جب توبہ قبول کر رہا ہوگا تو کیا ہوگا تابہ علا تو تابہ علا حامدن اللہ نے حامد کی توبہ قبول کی تو الہ مطلب بندہ توبہ کر رہا ہے علا مطلب بندہ مطلب علا اگر حرف جر آ جائے تو مطلب اللہ اس کی توبہ کو قبول کر رہا ہے اللہ اس پر رجوع کر رہا ہے یعنی کہ اللہ اس کی توبہ کو قبول کر رہا ہے خیر یہاں تک گردان پتہ آپ کو گردان واپس آتے ہیں تابا تابا تابو تابا تابتا ہننا کے بعد کیا ہونا چاہیے کہ آپ سوچیں گے کہ ہننا میں نون لگ جائے گا یہ نون آ کر کے لگ جائے گا ٹھیک ہے نون جیسے ہی لگے گا اس کے پہلے کیا ہے یہ ہے تو آپ سوچیں گے کہ سکون اگر اس کے پہلے سکون کر دے گا وہ اس کو تو سکون اگر کرے گا تو ہو جائے گا یہ اور الف پہلے سے ہے تو اس کو ہم لوگ ہٹا دیں گے کمزور حرف ہے تو کیا پڑھا جائے گا تبنا لیکن تبنا نہیں ہے یہ فعل اجوف ہے یعنی کہ بیچ حرف کمزوری ہے اس کا گردان تھوڑا سا عجیب طریقے سے ہوتا ہے ہننا سے کہ اس کے گردان اس کا گردان کا جو مدارے ہے مدارے کو دیکھنا پڑتا ہے کہ مدارے میں جو فا کلمہ ہے اس میں کیا ہے
उसी को यहाँ पर हमें लाना पड़ेगा। तो यहाँ पर फतह नहीं आएगा बल्कि क्या होगा, दम्मा आएगा। जैसा काला यकूलू में भी वैसे होगा, काला काला कालू कालत कालता कुलना। कुलना तो वैसे यहाँ पर ताबता तुबना, तो इसको देख करके होगा वैसे, ठीक है। तो काना फेल भी ऐसे होगा तो क्या होगा, कुन्ना। तो यहाँ पर हम लोग उसको चेंज कर देंगे, बना देंगे तुबना। और तुबना आपको मिल गया, उसके बाद बना सकते हैं आप तुबता तुबतुमा तुबतुम तुबती तुबतुमा तुबतुन्ना तुबतू तुबना। तो यहाँ से आप बना सकते हैं इसको वापस तुबना, ठीक है। ये गर्दान हो गया पूरा। अब मुदारे का गर्दान करना, तो पांच आसान पहले आप कर सकते हैं। यतूबू, पांच आसान क्या होगा, यहाँ हुमा है, हुआ हो गया, हुआ के लिए यतूबू। अब हिया के लिए क्या होगा बता आपको, ततूबू। हिया के लिए ततूबू, और अंता के लिए भी वही क्या है, ततूबू है। तो पांच आसान हुआ, हुमा, हुआ हो गया, अच्छा यहाँ पर हुम में नहीं होगा, हिया में होगा, हुआ हिया और अंता। अब अना नहनु में क्या होगा, अतूबू नतूबू, यानी कि मैं रुजू कर रहा हूँ या और या हम सब रुजू कर रहे हैं। अतूबू नतूबू, ये हो गया पांच आसान। भी देख सकते हैं आप इसको, पांच आसान हो गया ये, तूबू ततूबू अतूबू नतूबू, ठीक है। अब बाकी बचा क्या, यतूबू के बाद यतूबानी यतूबूना, यतूबानी यतूबूना, यतूबानी यतूबूया। उसके बाद ततूबू आ गया, तो ततूबानी ठीक है। अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर हुन्ना है माने औरतों वाला नून आएगा यहाँ पर, यानी कि ये नून औरतों वाला नून जो है वो आके लग जाएगा इसके साथ में। तो मतलब समझ लीजिए ये है बेस, इसके साथ क्या लगने वाला है, नून। तो जैसे ही नून आके इसके साथ लगेगा तो ये क्या हो जाएगा, सुकून। और ये कमज़ोर हर्फ है तो इसको हटा दिया जाएगा, क्या पढ़ा जा रहा है, यतुबना, ठीक है। हो गया ये, एक मिनट की गड़बड़ हुआ है, वापस आ रहे हैं इंशाल्लाह, रुक जाइए। यतूबू यतूबानी ये भी पूरा कर लेते हैं इसको। ठीक है, तो यहाँ हम लोग थे यतूबू यतूबानी यतूबूना ततूबू ततूबानी ततुब, ठीक है, यतुबना। उसके बाद में क्या है, अंता के लिए वापस ततूबू, पांच आसान पहले जो बड़े जो किए थे, ठीक है, ततूबू
बाकी का ततुबू ततुबानी ततुबूना ततुबीना ततुबानी ततुबना ठीक है हुन्ना और अंतुन्ना उसके लिए क्या होगा यतुबना और ततुबना ठीक है और अम्र क्या होगा इसका ततुबु से इसको हटा दिया जाएगा ये युत्ता दिख रहा है आपको और इसको क्या करेंगे हम लोग सुकून कर देंगे ये जो बा दिख रहा है बा को सुकून तो क्या हो जाएगा तुब हो जाएगा ये तुब तुब मिल गया उसके बाद आप बाकी बना सकते हैं जो क्या है तूबा तूबु वापस ये वाव आ जाएगा याद रखिए इसमें कैसे अमर बना तूबा का ता हटा दिए ता हट गया उसके बाद में एक ये नून ग्रुप वाला फेल है तो नून भी यहाँ से हट जाएगा तो क्या बचेगा आपका तूबा ऊपर में याद रखिए वाव नहीं है वाव जो है ऊपर में नहीं है यहाँ पर तूब नहीं है ठीक है वाव वाव बीच में यहाँ पर नहीं है कहीं यहाँ पर लेकिन वाव है ठीक है तूबू तूबी तूबा ये बी है कसरा है यहाँ पे बा में कसरा है तूबी कसरा है बी तूबा फिर तुबना तुबना में नून नहीं जाएगा ये मबनी ग्रुप है ठीक है चिफ्ता हटेगा यहाँ से और तुबना रह जाएगा ठीक है अमर हो गया ये सिख लामुल अमर ला नाहिया लम ये तीनों क्या करता है मज़ूम कर देता है फेल को तीनों मज़ूम करता है मुदारे को लामुल अमर मतलब क्या होता है हुक्म देना गायब को सामने वाले को हुक्म दे दिए अम्र के सीगे से ठीक है सामने वाले को हुक्म दे दिए हैं अम्र के सीगे से सामने वाले को हुक्म दे दिया गया तो ठीक है सामने वाले को अम्र के सीगे से हुक्म दे दिया गया अब बात हो रहा है जो थर्ड पर्सन है यानी कि गायब में उनको हुक्म देना कि उनको हुक्म देना है इसका तर्जुमा कैसे होता है उनको ऐसा करना चाहिए उसको ऐसा करना चाहिए उन दोनों को ऐसा करना चाहिए उन सब को ऐसा करना चाहिए ठीक है ये तर्जुमा होता है ही शुड डू इट दे बोथ शुड डू इट इस तरीके से लेट हिम डू इट इस तरह की मीनिंग आ सकता है लामुल अमर में उसे ऐसा करना चाहिए तो ये गायब के लिए और मुतकल्लिम के लिए भी है कि मुझे ऐसा करना चाहिए हे माने आएगा यहाँ हम सबको ऐसा करना चाहिए तो मज़ूम है ला नाहिया में क्या होता है जो हुक्म दिया गया है उसका नहीं करता है कि नहीं करना चाहिए तो लाना ही है यहाँ पे क्या होगा उसे नहीं करना चाहिए उन दोनों का नहीं करना चाहिए और ठीक अमर का उल्टा भी यहाँ पर आएगा इस सीगे में आएगा लाना ही है ठीक है कि तुम ऐसा मत करो तुम दोनों ऐसा मत करो इस माने में तो ये भी क्या होगा मज़ूम होगा और लम क्या करता नफ़ी करता सीधा सीधी तुम्हें वो उसने तौबा किया ताबा मतलब उसने तौबा किया लम लगा देंगे यहाँ पे लम लगा देंगे मुदारे में लम यतुब मज़ूम हो जाएगा उसने तौबा नहीं किया बस सीधा सीधा नफ़ी है तो ये तीनों जो है क्या करता है मज़ूम कर देता है फेल को अगर फेल का अलामत असली होगा असली मरफू होगा यानी कि दम्मा होगा वो हो जाएगा सुकून अगर फेल नून ग्रुप वाला होगा तो मज़ूम कैसे होगा उसका नून हट जाएगा वहाँ से ठीक है तो उसको पूरा कर लेते हैं ये मज़ूम कैसे होता है देखिए ये इस तरीके से यतुब मज़ूम हो गया यतुब वाव क्यों गया यहाँ से वाव हट गया क्योंकि ये मज़ूम है दो सुकून जमा हो गया कमज़ोर हर्फ था वाव हटा दिया गया उसको ठीक है अब क्योंकि ला नाहिया भी मज़ूम करता है लम भी मज़ूम करता है तो हम बाकी को भी यहाँ पर ऐसे कॉपी कर सकते हैं ये भी वही बनेगा ये भी वही बनेगा तो सीगा सेम है बराबर सीखा सबका ठीक है अब ला नाहिया यहाँ पर बचाया करने के लिए
ठीक है, ला नाहिया में यहाँ पे कर देते हैं, तुम मतलब तुम तौबा मत करो, तुम मत लौटो, ठीक है, तुम ये नफ़ी हो रहा, अमर का नफ़ी हो रहा है यहाँ पर, ठीक। अमर के लिए तो अलग अलग सीगा इस्तेमाल होता है, याद रखिए, मुदारे का सीगा नहीं अमर के लिए, ठीक है। लेकिन अमर का उल्टा हो, अमर का जिद अगर करना है, उल्टा करना है, तो फेल मुदारे का सीगा इस्तेमाल होगा, ला लगा देंगे, मत करो, ठीक है। तो ला नाहिया से गायब वाला लामुल अमर का भी नफ़ी होता है, ठीक है, और ला नाहिया से अमर फेल अमर का भी नफ़ी होता है, और ला नाहिया का सीगा मुतकल्लिम के लिए इस्तेमाल नहीं होता है। और लम वैसे ही नफ़ी करता है, सिंपल आसान है, जो माने हुआ मुदारे के साथ लम करने से माने उसका मादी में चले जाता है और नफ़ी हो जाता है, ठीक है। तो इसको भी एक ही होगा यहाँ पर भी सेम, ठीक है। और लम नफ़ी करता है, मुतकल्लिम का भी नफ़ी लम कर सकता है, तो आखिरी वाला इसको भी पूरा कर देते हैं। ये हो गया, और आखिरी बचा क्या है, लन। लन क्या करता है, मंसूब कर देता है, लन माने क्या देता है, नफ़ी करता है लेकिन मुस्तकबिल, मुस्तकबिल में नफ़ी करना, तो लन लगा देंगे यहाँ पे तो हो जाएगा यतुबु से यतुबा, ततुबु से ततुबा, और लेकिन यहाँ नून ग्रुप है तो मंसूब कैसे होता है, नून हटा देंगे बस, तो यानी कि मजजूम और मंसूब में नून हटा दिया जाता है, मजजूम और मंसूब में नून नून ग्रुप वाले फेल अगर हो तो उसको मरफू से कैसे हम चेंज करते हैं, मजजूम और मंसूब में नून हटा करके, नून हटा करके, नून हटा देंगे, ठीक है। और अगर दम्मा होगा सीधा सीधी फतह लगा देंगे, ज़बर लगा देंगे, मंसूब हो जाएगा। तो आखिरी वाला उसको भी कर लेते हैं, यहाँ पर देख रहे हैं, ये हो गया यतूबा, यतूबा, यतूबू, यतूबा। तो जो असली हरूफ था वो मंसूब कैसे हुआ, फतह के साथ में, और जो नून ग्रुप था वो मंसूब कैसे हुआ, नून को हटा दिया हम लोग। इस तरीके से पूरा टेबल मुकम्मल हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन मुकम्मल है, ठीक है। मजदर क्या होगा इसका, तौबा, लफ्ज़ क्या है, तौबतुन, तौबा, तौबतुन, तौबा, ठीक है। इसम फाइल क्या होगा, ताइबुन, ताविब नहीं होगा, तो अलग है यहाँ पर, पता है आपको, किया हम लोग, तो इसम फाइल इसका होगा ताइबुन, ठीक है। तो इसका इसम फ़ाइल क्या हो जाएगा आपका, ताइबुन। इसम मफ़ूल क्या होगा, मतूबुन। लिखाने लिखाने रहा है, खैर ठीक है, इसलिए इसम मफ़ूल क्या होगा, मतूबुन, इसी में कुरान में आया था उसी है कि फमन ताबा, तो जो, तो जो या जिसने, ठीक है, खैर इसको कॉपी कर लेते, रुक जाइए, इसको जूम कर लिए हैं, हाँ, फमन तावा, तो जो तौबा करता है, जिसने तौबा किया, मिम बादी, बाद किस चीज़ के बाद, जुल्म ही, उसके जुल्म के बाद, वो असलाहा, असलाहा युसलिहु, जो हम लोग बाप कर रहे हैं मस्जिद फी का वही बाप, असलाहा युसलिहु, असलाह, तो असलाहा और अपने इसलाह किया उसने तौबा के बाद, फ़इन अल्लाह, तो इफ़ा क्या है, फ़ा जो है, क्योंकि ये शर्त है, मन आ गया है, मन तावा, तो जवाबु शर्त के पहले, जवाबु शर्त जुमला इस्मिया है, तो लिहाजा फ़ा आ गया उसके पहले, तो फ़इन अल्लाह यतूबु, तो बेशक अल्लाह यतूबु अलैहि, अल्लाह उसकी तौबा कबूल करता है। अब देखिए, बंदा ने तौबा किया तो यहाँ कोई आला नहीं आया, ठीक है, तो जिसने तौबा किया, असल में इलल्ला ही यहाँ पर महजूफ है, ठीक है, वो समझ में आ ही रहा, जिसने तौबा किया अल्लाह से, यानी कि फमन ताबा, जो लौटा रुजू किया, फमन ताबा
ٹھیک ہے, بن بعد ظلمہ واصلح فان اللہ یتوب علیہ. تو جب اللہ کے لیے توبہ لفظ استعمال ہوگا, توبہ یتوب, جب اللہ کے لیے استعمال ہوگا تو علیہ اعلیٰ آ جائے گا, اور الہ آئے گا جب بندہ کے لیے ہوگا. تو ٹھیک ہے, تو فان اللہ یتوب علیہ ان اللہ غفور رحیم. دوسرا آیت کیا ہے, ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات, جو بے شک ان لوگوں جن لوگوں نے بے شک وہ جو لوگ کیا کرتے ہیں, فتنوا, فتنا یفتنوا, تو فتنہ میں ڈالنا, تو جو لوگ فتنے میں ڈالتے ہیں کس کو, مؤمنین کو اور مؤمنات کو, مؤمن مرد مؤمن عورتیں کو, ثم پھر کیا کرتے, لم یتوب, اب لم آ گیا اور پھر توبہ نہیں کرتے, پھر رجوع نہیں کرتے, تو لم آیا تو دیکھیے یتوبونا تھا, تو ہم کا سیگا ہے فتنوا ہم, تو یتوبونا تھا اوریجنل, لم آنے سے کیا ہوگی یتوبو مجزوم ہو گیا, نون یہاں سے غائب ہے. جو لوگ توبہ نہیں کرتے فلہم, تو ان کے لیے کیا ہے, عذاب جہنم ولہم عذاب الحریق. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.